हेलो गाइस, वेलकम। कैसे हो आप सभी। आज बना रहे हैं हम पत्ता गोभी। हमने चढ़ा दिया है प्याज, और प्याज ब्राउन होने के बाद डाली हल्दी, नमक, और उसको भी मिक्स करके मिक्स कर दिया। अब इसमें जाएंगे टमाटर। अब डालेंगे इसमें पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को डाल के करेंगे मिक्स और मिक्स। ये होगी। अब इसे हम ढक के रख देंगे 5 से 7 मिनट, और हमारी पत्ता गोभी की सब्जी तैयार। कैसी लगी हमारी सब्जी।